Assalamu alaikum and a very good morning to all of you. You are welcome to my YouTube channel. फ्रेंड्स, ये हमारी प्रोनाउंसिएशन सीरीज चल रही है। इससे पहले हमने इंग्लिश के साइलेंट लेटर्स को सीखा है और ये सीखा है कि हम इंग्लिश के कई वर्ड्स को कैसे कनेक्ट करके एक साथ पढ़ें। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया गया है, तो प्लीज वहां जाकर के क्लिक करिए और देख लीजिए। तो चलिए आज का टॉपिक हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक लेटर जी, लेटर एस और लेटर सी के साउंड के बारे में है। दोस्तों, आपको ये पता है कि लेटर सी कभी उसका साउंड एस होता है और कभी उसका साउंड के होता है, और ऐसे ही लेटर जी कभी उसका साउंड जी होता है और कभी उसका साउंड गा होता है, और ऐसे ही लेटर एस कभी उसका साउंड एस होता है और कभी उसका साउंड जेड या इज करके होता है। तो आइए चलिए हम पहले सीखते हैं लेटर सी के बारे में। अगर लेटर सी के बाद ई आए, आई आए या वाई आए तो उसका साउंड एस का होता है। तो फ्रेंड्स, आप ये एग्जांपल देखिए। सिटी, सेंटर, आइज, फेस, रिसीव। सिटी, सेंटर, आइज, फेस, रिसीव। तो इसमें आप देख सकते हैं कि लेटर सी के बाद आई आ रहा है या लेटर सी के बाद ई आ रहा है, तो इसका साउंड एस का है। और अगर सी के बाद ई, आई, वाई के अलावा कोई और लेटर आ रहा है तो उसका साउंड के का होता है। जैसे आप ये एग्जांपल देखिए। कूल, क्यूट, कारपेट, कैट। कूल, क्यूट, कारपेट, कैट। तो इसमें आप देख सकते हैं कि ई, आई और वाई के अलावा लेटर्स आ रहे हैं और इसका साउंड का पढ़ा जा रहा है। आगे हम लोग लेटर जी देखते हैं। लेटर जी के बाद अगर ई, आई और वाई आए तो उसका साउंड जा का होता है। जनरल, जिम्नास्टिक, लार्ज, एनर्जी, चेंज, ह्यूज। जनरल, जिम्नास्टिक, लार्ज, एनर्जी, चेंज, ह्यूज। तो फ्रेंड्स, आप इसमें देख सकते हैं कि लेटर जी के बाद या तो ई आ रहा है या तो वाई आ रहा है और हर जगह उसका साउंड जा का है। और अगर जी के बाद लेटर ई, आई और वाई के अलावा कोई और लेटर आ रहा है तो उसका साउंड गा का होता है। गुड, ग्रेट, गेस्ट, गेस, गोल्फ। तो आप देख सकते हैं कि इसमें लेटर ई, लेटर आई और लेटर वाई जी के बाद नहीं आ रहा है और इसका साउंड गा का पढ़ा जा रहा है। लेकिन फ्रेंड्स, ये बात याद रखना जरूरी है कि कुछ वर्ड ऐसे हैं जिन पर ये रूल अप्लाई नहीं होता है, वो इस रूल में नहीं आते हैं। तो बेहतर है आपके लिए कि वो वर्ड आप याद कर लें। जैसे गेट, गिव, टाइगर, गिफ्ट, गर्ल। तो ये दोस्तों, ये कुछ एक्सेप्शंस हैं जिनमें लेटर जी के बाद ई आ रहा है या आई आ रहा है, फिर भी उसका साउंड जा का नहीं हो रहा है बल्कि गा का हो रहा है। आगे हम लोग लेटर एस के बारे में सीखते हैं। तो कभी वो एस जेड पढ़ा जाता है और कभी वो एस साउंड पढ़ा जाता है और कभी एस पढ़ा जाता है, एस। तो आइए हम सीखते हैं उसका रूल क्या है। अगर एस से पहले ये लेटर्स आ रहे हैं तो उसका साउंड इज होगा, इज। ये एग्जांपल देखिए। रेसेस, बसेस, बसेस, बॉक्सेस, boxes, prizes, passes, passes, watches, watches, dishes, dishes, changes, changes। तो आप इसमें देख सकते हैं हर जगह इस का साउंड इज का साउंड हो रहा है। और अगर लेटर एस से पहले ये लेटर्स आ जाएं तो उसका साउंड एस ही का रहता है। स्लीप्स, sleeps, books, cats, cliffs, laughs, graphs, graphs। और अगर इसके बाद ये लेटर आ रहा है तो उसका साउंड जेड का होता है, जा उसका साउंड होगा। आप ये एग्जांपल देखिए। crabs, crabs, cards, cards, bags, bags, falls, falls, dreams,
ड्रीम्स, फैंस, फैंस, साइंस, साइंस, वेयर्स, ग्लव्स। फ्रेंड्स ये वर्ड दिए जा रहे हैं जिसके आखिर में एस है, तो कहीं पर ये जा पढ़ा जाएगा, कहीं पर एस पढ़ा जाएगा, एस, और कहीं पे एस साउंड पढ़ा जाएगा। तो फ्रेंड्स आप भी ट्राई करिए, कमेंट बॉक्स में आप हर वर्ड लिख करके बताइए कि किसके आखिर में एस साउंड रहेगा, किसके आखिर में एस साउंड रहेगा और किसके आखिर में जेड साउंड रहेगा। आज का टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब and don't forget to press the bell icon.